इनको आप लेके आए थे हमारे पास 17 मार्च को, 12-13 दिन हो गए हैं अभी। तो क्या प्रॉब्लम के लिए लेके आए थे आप इन्हें? इसको बचपन से जब से हुई है, 6 महीने 7 महीने की हो गई, तब से इसको सर्दी रहती है, तो उस प्रॉब्लम के लिए लाए थे। जिस वक्त आई थी उस वक्त क्या क्या प्रॉब्लम थी? तब तो इसको बिल्कुल नहीं सो पाती थी रात को, 5-5 10-10 मिनट में उठती रहती थी। तो दिन में भी नोज ब्लॉकेज रहता था, सर्दी ज़्यादा रहती थी, फिर बुखार आ गया था। आई थिंक कुछ कॉन्स्टिपेशन, पेट साफ ना होने की प्रॉब्लम भी थी साथ में। पेट साफ भी नहीं होता। तो अभी जैसे 12-13 दिन हुए हैं दवाई लेते हुए, आपको कैसा लगा दवाई लेने के बाद? इसको तो बेटर लगा, इसकी मम्मी को भी दवाई दी, मम्मी को भी बेटर लगा। क्या क्या चीज़ें बेटर लगा? इसकी नींद अच्छी हो गई और सर्दी तो ठीक हो गई बिल्कुल। अच्छा, बस रात को थोड़ा सा ब्लॉकेज है हल्का। ओवरऑल देखें तो कितना % रिलीफ माने अपन अभी 12-13 दिन में? रिलीफ 80% बोल सकते हैं। चलिए, कितनी एज है इनकी? 7 months। ठीक है, ये फीडबैक बेसिकली देने का रीज़न यही है कि देख इनकी एज के जो बच्चे हैं इनको अपन क्या यूजुअली कोई और दवाइयाँ बच्चे ले भी नहीं पाते हैं और देते भी नहीं हैं। होम्योपैथी मेडिसिन लेने से अगर 10-12 दिन के अंदर ही इतनी काफ़ी ठीक हो जाए, तो ये फीडबैक लोगों तक पहुँचे तो वो लोग भी फिर ले सकते हैं। यस, हम और इसको मेन भी यही था, मतलब कि हम उसको 5 महीने तक तो एलोपैथी चलाई, और उसका फिर हमको साइड इफेक्ट दिखता है कि इसकी मतलब लूज मोशन हो जाते हैं, या कभी कॉन्स्टिपेशन होता है, पेट दर्द होता है। अभी दवाई लेने से कोई लूज मोशन, कोई साइड इफेक्ट फील हुआ है आपको किसी तरीके नहीं, का? अब नहीं, तो इसको कोई असर कंटिन्यू नहीं। पोटी जाती है, पहले तो पोटी नहीं जाती थी टाइम से। अच्छा, अब उसका पेट अच्छे से साफ हो रहा है। चलिए, तो अब उम्मीद है ट्रीटमेंट अच्छा चल रहा है आपका? यस। बढ़िया, थैंक यू। ओके, थैंक यू।